मुझे पता है कि जब आप किसी से प्यार करें और वो आपसे ना करे तो कैसा लगता है, तकलीफ होती है, पर आप जबरदस्ती किसी की पसंद नहीं बन सकते। कभी तो पूरा होगा ये चाहतों का घर, कभी तो अभी तू टेंशन मत ले, हम हमेशा दोस्त रहेंगे। तुझ में ना कमी कोई है, बस तेरा ये दिन बुरा। Happy or sad? Sad. इस गुजर जाने दो